अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त हम चकदारा के अंदर मौजूद हैं और सुबह का नाश्ता तनावल फरमा रहे हैं। ये सारे दोस्त बैठे हैं, तहसीन साहब हैं, अब्बास साहब हैं, जनाब शफाक साहब हैं और खलील साहब हैं और इत्तिशाम साहब हैं और ये जनाब हमारे साथ हसान साहब हैं, सुबानी साहब हैं, ये वकार साहब हैं, शफीक साहब हैं, शरीफ भाई हैं और इसके बाद ये मैं। ये सुबह का नाश्ता हम कर रहे हैं यहाँ पे, तो नाश्ता करके फिर यहाँ से इंशाल्लाह रवाना हो। सर्व खाता है पराठे, नान, सूखा रोटी, गरम रोटी, गीला रोटी, पीला रोटी, मलाई, चाय। ये देखिए जनाब सुबानी साहब के आगे माशाल्लाह 8 प्लेटें पड़ी हुई हैं, चेक करें। ये कल को ये ना जाके कहीं लाहौर जनाब भूखा मार दिया। और वकार साहब का एक लुकमा और एक कप पड़ा हुआ बस।